तो गाइस, कैसे हैं आप सभी। DS इलेक्ट्रॉनिक्स चैनल में आप लोगों का स्वागत है। तो दोस्तों, आज मेरे पास आया है एक वो रेडियो फ्रेंड्स जो कि जवान कंपनी का है। ये बहुत ही पुराना रेडियो है फ्रेंड्स, देख सकते हैं। इसे मैंने 1 महीने पहले बनाकर दिया था, लेकिन ये मेरे पास फिर आ गया फ्रेंड्स। और ग्राहक बता रहा था कि ये टेबल से गिरा हुआ है। तो दोस्तों, आज हम इसके बारे में कंप्लीट जानकारी देंगे और आपको रिपेयरिंग करना सिखाएंगे। तो प्लीज़ हमारे वीडियो पर लास्ट तक बने रहे। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर देखिए मैं बैटरी डालकर उसको दिया था, और ये वाले केबल से हम बैटरी को चार्ज कर सकते हैं फ्रेंड्स। इस प्रकार से जुगाड़मेंट करके मैंने इसे बनाया था, लेकिन इसे तोड़ दिया फ्रेंड्स। गिर गया तो ये टूट गया, और ये अभी चालू नहीं हो रहा है, और ये बिल्कुल भी बंद है। इसमें किसी भी प्रकार से लाइट वगैरह या फिर इसके स्पीकर पर सरसराहट कुछ भी चीज़ नहीं आ रहा है। तो आज हम इसको खोलकर देखेंगे और इसे बनाएंगे। तो चलिए दोस्तों, देखते हैं कि इस रेडियो में क्या समस्या है। तो यहाँ कोई स्क्रू वगैरह नहीं लगा है, बल्कि यहाँ से तार से इस प्रकार से कर दिया गया है फ्रेंड। तो ये देख सकते हैं दोस्तों, रेडियो के अंदर का हालत कुछ इस प्रकार से है। ये देख सकते हैं, मैंने ये वाले गैंग को चेंज कर कर दिया था फ्रेंड्स, जिसको मैंने आप लोगों को जानकारी दिया था। देखिए दोस्तों, यहाँ पर हमें बहुत सारे वायर यहाँ पर टूटे फूटे हैं। ये देख सकते हैं, ये वाला वायर यहाँ पर टूटा है। अंदर में जो रस्सी लगा होता है फ्रेंड्स, वो भी टूट चुका है। और यहाँ पर देख सकते हैं पूरा। तो दोस्तों, ये मुझे चूहे का काम लगता है दोस्तों। चूहे इसके वायर को पूरा कतर चुका है। ये देख सकते हैं, इसके पूरा वायर यहाँ पर टूटा है। वॉल्यूम के पास जाता है वो वाला सारे वायर यहाँ पर टूटा है। तो दोस्तों, हम इसके सारे वायरिंग को करेंगे। उसके बाद अब दोस्तों हम इसे कंप्लीट चालू कर कर बजने लायक बनाएंगे दोस्तों। ये चूहे ने इसके पूरे वायर को ख़राब कर दिया, तो हम इसे कंप्लीट रिपेयर करेंगे। और सबसे पहले दोस्तों, हमें इसके जो अंदर में रस्सी लगा हुआ है, धागा, उसको बांधना है फ्रेंड्स। इसे चूहों ने पूरा ख़राब कर दिया। तो देखिए, ये जैक को हम यहाँ से उतार लेते हैं। सारे कनेक्शन हम करने वाले हैं दोस्तों, तो प्लीज़ वीडियो को पूरा देखिए, आपको पूरा समझ में आने वाला है। रेडियो किस प्रकार से बनाते हैं उस चीज़ की जानकारी आप लोगों को मिल जाएगा। तो देखिए दोस्तों, हम इसे अलग कर लेते हैं। तो ये देखिए, बोर्ड को हमने कंप्लीट इसको अलग कर लिया है। और यहाँ पर जो इसके स्टेशन कोड है फ्रेंड्स, उसका भी वायर को चूहे ने कतर दिए, तो हम इसे सबसे पहले जोड़ेंगे। उसके बाद ये देख सकते हैं, रस्सी भी यहाँ पर पूरा धागा को ख़राब कर दिया है, तो हम इसे नया लगाएंगे और सारे वायर को नया नया डालेंगे फ्रेंड्स। हमने इसके स्टेशन कोड को यहाँ पर कनेक्शन कर चुके हैं। जैसे जैसे कनेक्शन था उसी हिसाब से हमने कनेक्शन कर दिए फ्रेंड्स। तो अब हम ये वाले जो मल्टी कलर वायर होते हैं, उससे इसका अच्छे से वायरिंग करेंगे दोस्तों। तो हमें और यहाँ पर फिजिकली चीज़ देख लेना है, कहाँ पर क्या है फ्रेंड्स। कहीं पर टूटा वगैरह थोड़ी है। तो मैं देख पा रहा हूँ ये रेडियो बिल्कुल ही फ्रेश है फ्रेंड्स। तो हम इसे इस पर कनेक्शन करेंगे दोस्तों। तो हम इसे साइड में रखते हैं। तो चलिए दोस्तों, हम रेडियो पर सबसे पहले जो धागा है उसको किस प्रकार से बांधते हैं वो बांधना आप लोगों को बताते हैं। तो देखिए, मैं एक नॉर्मल धागा यहाँ पर ले चुका हूँ फ्रेंड्स। अब हम इसको यहाँ पर सबसे पहले बांध लेते हैं। तो किस प्रकार से बांधना है आप ध्यान से देखते रहिए दोस्तों, उसके बाद आपको समझ आ जाएगा। तो दोस्तों, हमें सबसे पहले यहाँ से हमारा वायर यहाँ से ऐसे निकलेगा और यहाँ से मुड़कर ये सीधा होता हुआ इस प्रकार से जाएगा दोस्तों। तो हमें सबसे पहले यहाँ पर एक गट्ठी मार लेना है। देखिए, मैं चक्री पर गट्ठी लगा देता हूँ दोस्तों। उसके बाद ये स्प्रिंग को हमें बाद में लगाना है दोस्तों, तो हम यहाँ पर इसको रख देते हैं। तो देखिए दोस्तों, मैं इसको कंप्लीट बांध कर आप लोगों को दिखाता हूँ। तो ये देखिए दोस्तों, इस प्रकार से हमें यहाँ पर ऐसे 2 बार घुमाना होता है दोस्तों।
क्योंकि यहाँ पर हमारा जो कांटा, इसको जब इस प्रकार से घुमाते हैं तो कांटा इधर उधर होता है, वही वाला ये नोब है। तो हमें यहाँ पर इस प्रकार से 2 बार घुमा देना है फ्रेंड्स। तो ये देख सकते हैं मैं घुमाता हूँ और यहाँ से फिर हमारा यहाँ आ जाएगा दोस्तों, ये इस वाले चक्का पे, और हम इस प्रकार से इसको ले जाएंगे। और ये वो कांटा है दोस्तों जिसको मैं बता रहा था, जहाँ से हमें बाहर में कांटा दिखता है, वही वाले कांटा में इस प्रकार से हमें इसको फंसा देना दोस्तों। तो अगर आप ध्यान से देखें दोस्तों, आप इसे बनाना सीख जाएंगे घर पर ही। तो ये देख सकते हैं। तो दोस्तों इस प्रकार से हमें टाइट से कसना है दोस्तों, इस प्रकार से रस्सी को टाइट है यहाँ पर रखना है। तो ये देखिए दोस्तों, इस प्रकार से हमारा ये रहेगा, ये धागा हमारे इस प्रकार से रहेगा। और हम फिर इसको कैसे फंसाएंगे तो इस प्रकार से हमें ऐसे दोस्तों, ये देखिए इस प्रकार से हमें यहाँ देखिए इस प्रकार से हमें लपेट देना दोस्तों। जैसे ही हम इसको दोस्तों इसको हम घुमाएंगे तो इसके साथ ये भी, जब भी हम इसको इस प्रकार से नीचे से घुमाएंगे तो इसके साथ ये भी इस प्रकार से मूवमेंट करेगा दोस्तों, जिससे हमारा स्टेशन सेट होगा। तो मैं जल्दी से कंप्लीट इसको बांधकर आप लोगों को दिखाता हूँ। तो ये देख सकते हैं दोस्तों, हमने रस्सी को अच्छे से यहाँ पर फिट कर लिया दोस्तों, और यहाँ पर कांटे भर भी फिट है। जैसे ही हम इस रस्सी को इस प्रकार से करेंगे तो देखिए दोस्तों, ये मूव कर रहा है। इस प्रकार से हमें घुमाने पर ये मूव करता है फ्रेंड्स। ये रस्सी को मैंने अच्छे से यहाँ पर बांध चुका हूँ। और यहाँ पर देखिए 3 होल यहाँ पर दिख रहे हैं, वो कहाँ पर फिट होगा तो ये देख सकते हैं, यहाँ पर फिट होगा। देखिए दोस्तों, ये इस प्रकार से ये तीनों होल में फिट हो जाएगा फ्रेंड्स। और इस प्रकार से हमारा ये गेंग इस प्रकार से मूव करेगा और हम स्टेशन को सेट कर पाएंगे। तो इसका वायरिंग कहाँ पर, कौन सा वायर को जोड़ना है, इसकी जानकारी मैं अभी आप लोगों को बताता हूँ दोस्तों। तो यहाँ पर 4 पिन का जैक है, जिसमें से पहला पिन हमारा ग्राउंड होता है दोस्तों, जो कि ये वॉल्यूम वाले बटन से ग्राउंड दिया जाता है। देख सकते हैं वॉल्यूम वाला यहाँ से ऑन ऑफ भी हो जाता है। ये दोस्तों यहाँ पर से हम ये देख सकते हैं, ये ऑन ऑफ भी बटन है, और यहाँ से वॉल्यूम कम ज़्यादा भी करते हैं। तो बैटरी से सीधा दोस्तों हमारा एक वायर यहाँ पर जुड़ेगा और दूसरा वायर यहाँ से निकलकर सीधा यहाँ पर जोड़ देना है। इस वॉल्यूम से एक वायर को यहाँ से जोड़ देना है, और यहाँ पर हमारा बैटरी का माइनस वाला पॉइंट जुड़ेगा। और बैटरी का प्लस वाला पॉइंट कहाँ पर जुड़ेगा तो मैं अभी आपको जानकारी देता हूँ दोस्तों। बैटरी का प्लस वाला यहाँ पर जुड़ेगा, देख सकते हैं यहाँ पर। तो देखिए आईसी के 8 नंबर पिन पर हमें सप्लाई देना है दोस्तों, 4 वोल्ट की सप्लाई, जो कि यहाँ पर बैटरी लगा हुआ है। इसका प्लस वाला वायर फ्रेंड्स हमें आईसी के 8 नंबर पिन पर कनेक्ट करना होता है। तो देखिए 8 नंबर का पिन कहाँ है, तो ये देखिए यहाँ पर है। तो दोस्तों हमें यहाँ पर देना होगा, यहाँ से सीधा रजिस्टेंस के थ्रू यहाँ गया है, यहाँ से यहाँ रजिस्टेंस लगा है, और यहाँ से हमारा सप्लाई मिल जाएगा 4 वोल्ट की सप्लाई। प्लस को यहाँ पर देना है, और माइनस का सप्लाई को हमें ग्राउंड को इस जैक के इस वाले पिन पर देना है। तो और ये हमारा 3 जैक है फ्रेंड्स, ये 3 जैक हमारा वॉल्यूम का है। ये देख सकते हैं यहाँ पर वॉल्यूम का 3 यहाँ पर कनेक्शन करने के लिए दिया गया है। तो यहाँ से हम 3 वायर लेंगे और यहाँ पर हम जोड़ देंगे दोस्तों, और ये हमारा ग्राउंड हो जाएगा। और स्पीकर का कनेक्शन हमें कैसे करना है, तो स्पीकर का कनेक्शन के लिए हमें यहाँ पर एक वायर को जोड़ना है, स्पीकर का प्लस वाले सिरे को यहाँ से एक वायर जोड़ना है, और स्पीकर के इस वाले वायर पर जोड़ना है, और दूसरा वायर सीधा ग्राउंड दे देना है दोस्तों। तो इस प्रकार से हमारा ये कनेक्शन हो जाएगा। और यहाँ देख सकते हैं, ये यहाँ पर इस प्रकार से वायर का यहाँ पर कॉइल बनाया गया है दोस्तों, जो कि एंटीना का काम करता है। तो एंटीना का कनेक्शन यहाँ पर हम कर देंगे। देखिए यहाँ पर प्लस लिखा है ना, वहाँ पर हमें करना है। तो यहाँ पर हमें दोनों वायर को जोड़ देना है, और ये कॉइल का वायर को तो मैंने पहले से ही जोड़ दिया। तो दोस्तों चलिए मैं जल्दी से इसको कनेक्शन करके आप लोगों को दिखाता हूँ फिर। तो फाइनली गाइस हम रेडियो के सारे कनेक्शन को यहाँ पर कर लिए हैं। आईसी का नंबर है 1895 आईसी, जो कि 4 वोल्ट से ऑपरेट होता है। तो इसका पिन आउट को मैंने मोबाइल से ढूंढा दोस्तों, मेरे को भी पता नहीं था। तो इसका पिन आउट इस प्रकार से है। इसके 1 नंबर पिन से हमारा स्पीकर का वायर जुड़ेगा, चूँकि यहाँ पर आप प्रिंट देख लीजिए, यहाँ पर हमारा प्रिंट यहाँ से गया है। अभी मैं आपको दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। ये देखिए, ये प्रिंट यहाँ से घूमकर सीधा यहाँ आया है। यहाँ से कैपेसिटर लगा है, और यहाँ पीला वाला वायर जुड़कर सीधा हमारे
स्पीकर के प्लस वाले, सीधा प्लस वाले में जुड़ गया फ्रेंड्स। और स्पीकर का जो माइनस वाला है वो कहीं भी जोड़ सकते हैं, जैसे कि चौड़े ग्राउंड वाले है, देखिए ग्राउंड का जो प्रिंट होता है वो अलग पहचान में आ जाता है, चौड़ा होता है, तो वहाँ पर जोड़ना है। और यहाँ इसको सप्लाई यहाँ पर देना है दोस्तों, इसके 8वें नंबर पिन पर, तो हमें 8वें नंबर पिन पर देना है। तो इस प्रकार से हमारा ये कनेक्शन हो गया। अब हम इसे चालू कर कर आप लोगों को दिखाते हैं ये हमारा चालू होता है कि नहीं, कि कोई और चीज़ तो ख़राब थोड़ी हो गया दोस्तों। तो मैं जल्दी से मोबाइल को सेट करके आपको ऑन करके दिखाता हूँ, तो बने रहिए वीडियो पर लास्ट तक के दोस्तों। अभी आप लोगों को पूरा देखना है। अभी इसका मेन चीज़ बचा है दोस्तों, इसका जो हमारा मेहनत है वो रंग लाया कि नहीं, उस चीज़ को आप लोगों को ज़रूर देखना है। तो फ्रेंड्स हम इसके जो बंद चालू वाले बटन हैं, ये वाले बटन, इसको हम ऑन करते हैं। तो दोस्तों हम इसको ऑन कर रहे हैं और ये हमारा ऑन भी हो गया फ्रेंड्स, ये देख सकते हैं। सरसराहट की आवाज़ आप लोगों को सुनाई दे रहा होगा दोस्तों, सरसराहट की आवाज़ सुनाई दे रहा होगा। तो हम इसे घुमाकर देखते हैं कि कोई स्टेशन इसमें लग भी रहा है कि नहीं। तो देखिए मैं इसको, आप घर का सब कुछ बदल सकते हैं पर सीमेंट कभी नहीं, इसीलिए घर बनाइए सिर्फ सुझाया देश का नंबर 1 सीमेंट। मुझे तगड़ा इंसेंटिव मिला। क्या प्लान है? सोच रहा हूँ गवर्नमेंट सिक्योरिटीज में इन्वेस्ट करूँ। बिल्कुल सही सोच रहे हैं आप। अब गवर्नमेंट सिक्योरिटीज में इन्वेस्ट करना आसान हो गया। पर कैसे? आरबीआई रिटेल डायरेक्ट तो देखा गाइस, हमने सारे कनेक्शन को सही सही किया, तो ये हमारा रेडियो चालू हो गया और इसमें स्टेशन भी लग रहा है और ये हमारा बज रहा है फ्रेंड्स। अब हम इस पर दूसरा जो पीछे ये स्टेशन है इसको भी चेंज कर कर आप लोगों को दिखाते हैं। तो यहाँ पर हमने इसको सेट कर लिया। अब घुमा कर देखते हैं इसमें और कोई स्टेशन लग रहा है कि नहीं। तो हम इसको हल्का हल्का इस प्रकार से घुमा देंगे। तो चलिए हम वॉल्यूम को थोड़ा सा तेज़ करते हैं दोस्तों, तभी हमें सुनाई देगा। तो दोस्तों हम यहाँ घुमा रहे हैं इसको। तो इसमें फ्रेंड्स इस वाले बैंड पर हमारा चल नहीं रहा है, आवाज़ नहीं आ रहा है। ये वाले बैंड में हमारा अभी फ़िलहाल में चल रहा है। तो देखिए हम इस प्रकार से बैंड को लगा दिए। अब हम इसको घुमा कर देखते हैं। अगर मक्खी मारता हूँ 10 ग्राहक की दुकान में नहीं आते। आएंगे कैसे मालिक? हमारी दुकान से प्रचार भी तो नहीं हो रहा है। मेरी मानिए तो आप भी अपनी दुकान का प्रचार। तो ये देख सकते हैं दोस्तों, हमारा रेडियो ओके हो गया। थोड़ा सा सरसराहट है, वो इसलिए है क्योंकि हमने ये वाले वायर को नहीं जोड़े हैं, इसके एंटीना वाले वायर को। तो हम इसको जल्दी से यहाँ पर फिट कर लेते हैं, उसके बाद इसको कंप्लीट पैक करके आप लोगों को दिखाते हैं। तो दोस्तों मैं रेडियो को यहाँ पर पैक कर चुका हूँ। अब हम इसे चालू कर कर देखेंगे दोस्तों कि ये हमारा इसमें आवाज़ आ रहा है कि नहीं, इसमें स्टेशन लग रहा है कि नहीं। तो ये देखिए इसका हालत दोस्तों पहले क्या था, अब मैंने इसको चलने लायक बना दिया। तो मैं इसको चालू करता हूँ दोस्तों। तो देखिए मैं इसको चालू करता हूँ, तो ये हमारा ऑन हो गया दोस्तों। आवाज़ को भी मैंने फुल कर दिया। मैं इसे घुमाकर यहाँ पर सेट करूँगा कि कहीं पर हमारा चैनल पकड़ रहा है कि नहीं। तो देखिए फ़िलहाल में तो यहाँ पर कोई भी चैनल पकड़ नहीं रहा है। तो और इधर घुमाकर देखते हैं दोस्तों कि इसमें कोई चैनल आता है कि भी नहीं। तो ये देखिए यहाँ पर कुछ हलचल। तो और घुमा कर देखते हैं दोस्तों। देखिए दोस्तों मैंने यहाँ पर यहाँ पर हमारा चैनल पकड़ रहा है। तो दोस्तों
ये जानकारी कैसा लगा प्लीज़ कमेंट कर कर ज़रूर बताना, और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना दोस्तों। इसी प्रकार से इंटरेस्टिंग वीडियो आपके लिए बनाते हैं और आपको सिखाते हैं। तो दोस्तों कमेंट कर कर बताना कि हमारा ये वीडियो कैसा लगा। धन्यवाद दोस्तों।